देखिए आज का मुकाबला है ब्रेबॉर्न स्टेडियम में और पिच रिपोर्ट के लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ। देखिए जब पिच में पानी कम लगा होता है तो पिच ऐसी दिखती है, बिल्कुल थोड़ी मिट्टी वाली पिच है। इसमें टेस्ट मैचेस ज्यादा होते हैं, T20s नहीं होते। आजकल बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी ऐसी खेली जा रही है। फिर थोड़ा अगर पिच में थोड़ा सा पानी ज्यादा लग जाए तो ये वो वाली पिच है। इसमें थोड़ा सा पानी ज्यादा लगा हुआ है, थोड़ा और ज्यादा लग जाए तो ऐसी दिखती है आपको, क्योंकि इसमें कीचड़ हो जाता है। और अगर आप मुंबई में खेल रहे हैं, क्योंकि ब्रेबॉर्न का मैदान है, तो फिर थोड़ी सी लाल मिट्टी की पिच होती है। इनसे मिलिए, ये लाल मिट्टी की पिच। तो आज की इस पिच रिपोर्ट से ये पता चलता है कि ये पिक्चर होगी एकदम सुपर हिट।